हेलो गाइस, तो आज हमारे पास 2023 मॉडल की इको गाड़ी आई है। इसमें प्रॉब्लम थी कि गाड़ी में से इंजन ऑयल बहुत निकल रहा है। हमने जब गाड़ी वगैरह को चेक किया था तो यहाँ से ये मैनिफोल्ड निकाल के बाहर लिया तो यहाँ पे ब्लॉक टूटा हुआ है इंजन। अभी गाड़ी को मॉडल 2023 है, 2 वर्ष पूरे नहीं हुए और ब्लॉक फट गया है। मारुति की सुजुकी गाड़ी है, इको है।